ये जी गाड़ी हमारे पास है टोयोटा इंडस 2001 मॉडल। इसे आज हम डेंटर के पास ले जा रहे हैं और फुल गाड़ी की डेंटिंग पेंटिंग करवा रहे हैं। और ये इसमें छत में आप देख लें डेंट हैं, ये सारे निकलवाएंगे। ये देखें और पीछे भी हैं। और ये इस दरवाज़े में देख लें, शायद वीडियो ये देख लें, इस दरवाजे में ये कब्ज़ा ना होने की वजह से फेंडर में आ लगता है ये दरवाज़ा, और ये जगह डेंट आ गई है। और बाकी ये इस दरवाज़े की जो सीलें हैं वो बिल्कुल मतलब थोड़ा सा टच हुआ था और इसकी सीलें बनी हुई हैं, तो इसलिए इसका दरवाज़ा हमने न्यू जापानी गाड़ी का लिया हुआ है जो कि वो डलवाएंगे। बाकी इस गाड़ी के जो फुटपैरी हैं ये देखें जी, ये गली हुई हैं सारी। और ये जो फेंडर है इसमें सारी पुटीन है, अगला फेंडर पैसेंजर साइड का, ये सारा इसको ख़त्म करेगा पुटीन को, और ओरिजिनल जो इसके नीचे लोया वो निकालेगा। बाकी गाड़ी का ये चीज़ ये भी न्यू ली हुई है और आपको अंदर से दिखा दूं। बाकी मैंने इसकी जो सीट्स हैं वो जापानी जीटी कार जो इसमें आई है उसके डाले हुए हैं। और इसके जो साइड वाले ये हैं दरवाज़ों के, ये भी नए आए हुए हैं गत्ते, जो वो भी जापानी गाड़ी के हैं। उसमें भी ऑटो सिस्टम लगा हुआ है, वो भी बाद में इंस्टॉल करा लेंगे। ये देख लें आप सीलें, ये सीलें ख़राब हैं गाड़ी की, सारी सीलें ख़राब हैं। बस अभी तैयारी पकड़ रहा हूँ गाड़ी को ले जाने के लिए, बस अभी डेंटर के पास जा रही है गाड़ी। ये मैं कोई 2 हफ्ते पहले गया था पेशावर और इसका सामान ले आया था। ये देखें जी, ये गाड़ी के गत्ते देख लें, ख़राब हुए पड़े हैं सारे। ये देखें इधर का कब्ज़ा भी नहीं है, ये भी नया लगवा लेंगे। बाकी ये गाड़ी की जो सीट है ये ऊपर नीचे होती है, एडजस्ट होती है। बाकी स्टीयरिंग भी इसका नया लिया हुआ है जापानीज़ का, जो इसी शेप में जो है। और मीटर भी इसका दूसरा आया हुआ है इसका आरपीएम वाला। बाकी इस गाड़ी की ये चीज़ें ख़त्म थी, ये नई डलवाई हैं मैंने, ओरिजिनल ये सारी मैंने डलवाई हैं। ये जी देखें अगला डोर बिल्कुल पुटीने नहीं है, ये चाइनीज़ जो लिखी हुई है टिप टॉप वाला पेपर लगा हुआ है, ये सारा ओरिजिनल। ये दरवाज़ा हम फिट करने वाले हैं। ये देखें जी पिछली सीट ये 4 पीसों में आती है। ये सीट मतलब ये 2 पीस नहीं है, ये और ये 2 पीस नहीं है, ये इसके 4 पीस हैं। पिछले दो जहाँ टेक लगते हैं ये 2 हैं और नीचे वाले 2 हैं। अच्छा ये बता दूं आपको, गाड़ी की जो डिग्गी है, छत और ड्राइवर साइड का जो डोर है वो ओरिजिनल है। और डिग्गी में भी डेंट हैं काफ़ी, ये देख लें, ये देखें जी, ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये डेंट है। बाकी ये देखें ये डेंट है। और बस ये है तो ओरिजिनल, लेकिन डेंटिंग पेंटिंग इसकी करानी है। ये देखें जी अंदर से है तो काफ़ी मैली, लेकिन ये गाड़ी है सीलों में ओरिजिनल। ये देख लें जी सारी ओरिजिनल है, हर चीज़, बस सफाई सुथराई करनी है, जर्नल वाश इसकी हमने करनी है। और बाकी ये जी इसकी स्टेपनी है। और बस गाड़ी सीलों मिलों में सारी ओके है। बस इंशाल्लाह ये इसकी लाइटें वाइटें भी इसकी ख़राब थी, ये भी मैंने नई डलवाई हैं। इसकी ये चाबी भी नई लगवाई है, सेंट्रल लॉक लगवाए हैं, हॉर्न्स लगवाए हैं। ये जो रबड़ हैं, ये रबड़ देख रहे हैं, ये ख़त्म थे इसके। ये पेशावर शोभा बाज़ार में गया था तो ये भी ओरिजिनल, पहले तो इसके क्रोम में नहीं थे, ये आप क्रोम वाले डलवाए हैं। तो गाड़ी है तो बहुत मैली, इसके लिए माजरत। बस जल्दी में ही बना रहा हूँ, है मेरी ये पहली वीडियो। इंशाल्लाह फिर बाद में भी आपको ये वीडियो मैं इसकी डिटेल में बना के भेजूँगा। देख लें जी, ये 360 एंगल से गाड़ी का एक व्यू देख लें।
ये देखें जी, वैसे गाड़ी की लुक मुक बिल्कुल फिट है। ये जो गाड़ी मैंने जिस बंदे से ली है उस बंदे ने खुद ही 0 मीटर ये गाड़ी निकलवाई है। इसके टायर मायर भी बिल्कुल फिट ठहरे हुए हैं, ज़बरदस्त, कोई इसमें नहीं है। रिसेंटली मैं इस पे कोई 3 हफ्ते पहले मैंने लिया गाड़ी, उससे पहले एक टूर मैंने इस पे इसका पिशावर का लगाया, बाकी एक नारान का लगाया है। हाँ, गाड़ी चलने मलने में बिल्कुल फिट है, बस इसकी डेंटिंग पेंटिंग और अंदर से सारी सेटिंग करनी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मैं कुछ ही दिनों में अपलोड करूँगा। ओके जी, खुदा हाफिज़।